Hello guys, welcome back in our YouTube channel Commerce with Sanjeev sir. Friends, today we will discuss and study about a very most important topic, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। क्या होता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स? यह आपकी जो सिलेबस है उसमें दिया हुआ है और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थोड़ा पढ़ने में भी अगर हम इसको लर्न करना चाहें तो थोड़ा टफ लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि इसमें थोड़ी सी टेक्निकल लैंग्वेज यूज की हुई है। सो गाइज, ये वीडियो आज आपको बहुत ही मजेदार लगेगा क्योंकि इस वीडियो में इतना इजीली मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को आपको समझा दूंगा कि आपने इससे पहले सोचा भी नहीं होगा। अगर ये चैप्टर आपने कहीं और से पढ़ा हो तब वहां से और यहां समझने में देखिए कितना डिफरेंस है। सो गाइज, आइए स्टार्ट करते हैं। ओके, देखिए चैप्टर हमने लिया है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स। देखो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स होता क्या है भाई, पहले हम बात करेंगे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वर्ड की, क्योंकि कुछ समझ में ना आया करे तो कॉमर्स में सबसे पहले जो वो दिया हुआ है उस शब्द का मतलब समझने का प्रयास किया करो कि ये वर्ड क्या कहता है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो है वो दो वर्ड से मिलकर के बना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ओके, अकाउंटिंग क्या है और स्टैंडर्ड क्या है? देखो अकाउंटिंग क्या है, जितने भी बिजनेस ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उनको प्रॉपर फॉर्म में रिकॉर्ड करना, उनको सेट करना और उसके बाद उनका एनालाइज करना और एनालाइज करने के बाद में उनसे रिजल्ट फाइंड आउट करना कि हम प्रॉफिट में गए या लॉस में गए, ये पता करना हमारा क्या होता है, अकाउंटिंग होता है। अब स्टैंडर्ड की बात आती है कि स्टैंडर्ड क्या है, तो यार ऐसा मानक कह लेंगे या ऐसा फॉर्म कह लेंगे या ऐसा एक प्रकार का नमूना कह लेंगे जो लगभग सभी के लिए एक जैसा हो, आइडियल शेप में हो। ओके, वही हमारा क्या होता है, स्टैंडर्ड होता है। तो यहां पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का मतलब है कि वो ऐसा रूल्स एंड रेगुलेशंस का पूरा बायोडाटा या एक ऐसा अकाउंटिंग की स्पेशल टेक्निक जिसके द्वारा सबके अकाउंटिंग एक जैसे बनकर के तैयार हो और जो ब्रीफ हिस्ट्री दें और वो एकदम ट्रू हो, फेयर हो, हार्मोनाइज हो, ओके, और कंपेरेबल हो। इसी के लिए हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं। अभी भी समझ में नहीं आया कुछ भी तो कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। हम सब लोग कहां रह रहे हैं, इंडिया में रह रहे हैं। अब इंडिया में क्या है कि बहुत से ऐसे बिजनेसमैन हैं जिन्होंने अपना पैसा लगाया और बिजनेस स्टार्ट कर दिया और बिजनेस स्टार्ट करने के बाद उनका बिजनेस बहुत अच्छा रन करने लगा और रन जब करने लगा तो क्या हुआ कि उनको और पैसे की जरूरत हुई। उन्होंने क्या काम किया कि अपने पड़ोसियों से, रिलेटिव्स से, नाइबर्स से और जो मिलने वाले हैं उनसे कहा कि भाई आप भी अपना पैसा हमारे यहाँ इन्वेस्ट करो, और उन्होंने भी पैसा वहां इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। और इन्वेस्ट करने के बाद जो मालिक था उसने क्या काम किया कि अकाउंटिंग में जो प्रॉफिट है उस प्रॉफिट को क्या कर दिया, उसने घटा दिया और घटाने के बाद में उसको क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूट। अब डिस्ट्रीब्यूट जब किया तो फायदा किसको रहा, ओनर के लिए। अब ओनर ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि अदर लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट किया था, उसने इन प्रॉफिट को कम करके यानी अकाउंट्स में गड़बड़ करके और उनके जो इन्वेस्टर्स थे उनके हिस्से का जो प्रॉफिट है वो अपने आप रख लिया और हिसाब किताब पूरा समझा दिया गलत सलत। अब क्या हुआ कि यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स थे उनको बड़ी प्रॉब्लम हुई भाई, उन्हें धीरे धीरे पता चला, उन्होंने कहा ये ऑनर तो बहुत गड़बड़ है। तभी उन्होंने क्या काम किया कि वो गए एक सीए के पास में और यानी अकाउंटेंट के पास में। अब अकाउंटेंट से उन्होंने कहा कि भाई ये जो हमने पैसा इन्वेस्ट किया है इसका ऐसा आप प्रॉफिट और लॉस निकालिए जो एकदम सही हो, जिससे हमारे शेयर का जो प्रॉफिट है वो हमें मिल सके। यहाँ पर क्या हुआ, बिजनेसमैन ने सीए से मिल लिया या अकाउंटेंट से मिल लिया, उसने फिर गड़बड़ करा दिया। अब ऐसी कंडीशन में क्या हुआ कि अब इससे और ऊपर जाने की बात हुई, यानी इसको और अपग्रेड करने की बात हुई। और यहाँ पर समझना होगा कि जो पूरे विश्व में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड चल रहे थे, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं वो एक प्रकार से इस तरह से फॉर्म में ढले हुए होते हैं कि उसमें गड़बड़ी करने की संभावना ना के बराबर हो जाती है, क्योंकि उसके लिए आप क्रॉस चेक भी कर सकते हो और एक ऐसी टेक्निक के बेस पे होते हैं कि जहाँ पर
अगर कोई गड़बड़ करना चाहे तो वो गड़बड़ नहीं कर सकता है। अब उसके पास में जब गए तो वहां से क्या हुआ कि उन्होंने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐसे सेट कर दिए कि अब कोई गड़बड़ करना चाहेगा ना तब भी गड़बड़ नहीं कर पाएगा। तो वो ऐसे जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जो रिटन फॉर्म में थे और जिनके लिए सभी को फॉलो करना जरूरी था, उन्हीं को हमने क्या कहा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहा। ओके, अब क्या है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये थोड़ा सा आप समझ चुके होंगे। यानी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होते हैं वो रिटन फॉर्म में होते हैं, समय समय पर ऐसे इंस्टीट्यूट के द्वारा वो इशू किए जाते हैं जो अकाउंटिंग प्रोफेशनल्स के द्वारा वहां पर प्रिपेयर किए जाते हैं और जिनमें स्पेसिफाई होती है, यानी जो स्पेसिफाई यूनिफॉर्म में होते हैं और इनमें जो रूल्स होते हैं वो प्रैक्टिस के बेस पे होते हैं और इनको इस तरह से यूज किया जाता है कि एक प्रैक्टिस के द्वारा किसी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट को ड्रा किया जाए तो उससे रिजल्ट हमें सही से मिले। इसी को हम क्या कहते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं। ओके, अब गाइज अब यहां पर हमने एएस को बिल्कुल समझ लिया है। सो गाइज हम इसको आगे बढ़ाते हैं और आपको समझाते हैं कि नीड ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या नीड थी। तो भाई किसी भी इन्वेस्टर्स का, ओके, अभी आपने जो यहां पर समझा, यानी किसी भी इन्वेस्टर्स का कोई भी अहित ना हो, उसके शेयर को कोई भी व्यक्ति ले ना पाए और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो जब किसी के सामने प्रोवाइड किया जाए तो वो ट्रू फॉर्म में हो, फेयर फॉर्म में हो, हार्मोनाइज फॉर्म में हो और कंपैरेबल फॉर्म में हो। इस तरह के लिए हमें जरूरत पड़ी एक ऐसे स्टैंडर्ड की जिसको फॉलो करने के बाद में जो हमारे द्वारा पेपर तैयार किए जा रहे हैं या जो हमारे निष्कर्ष निकाले जा रहे हैं, रिजल्ट्स निकाले जा रहे हैं, वो एकदम सही से हों। इसी को हम आवश्यकता के रूप में एक्सेप्ट करते हैं कि भाई नीड है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की, यानी ऐसे अकाउंटिंग की जो पूरे विश्व में एक जैसा हो। अगर हम अदर कंट्रीज से, फॉरेन से अपने यहाँ के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनकी अगर कंपेयर करें तो वो एकदम फिट बैठे, यानी हर कोई व्यक्ति उनको समझ सके। ओके, तो यहाँ पर सबसे बड़ी जरूरत इसी की थी कि जितना भी हम अकाउंटिंग कर रहे हैं वो एक समान अकाउंटिंग हो। नेक्स्ट है हमारा मीनिंग, तो इससे पहले हमने आपको समझा दिया इजीली। नेचर ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, देखिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नेचर क्या क्या है। सबसे पहले है गाइडेंस प्रोवाइडर। देखो ये गाइडेंस देते हैं, हमें गाइड करते हैं कि कोई भी अकाउंटिंग है उसे कैसे करोगे। ओके, उसके लिए इन्होंने एक जो है नॉर्म्स बना रखे हैं, कोई ना कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस दे रखे हैं कि भाई, और वो भी रिटन वे में, कि भाई कोई भी आपको रूल फॉलो करना है तो वो कैसे करना है। नेक्स्ट है डिक्टेटर कहते हैं जो एक प्रकार से कि उसी की सब कुछ माना जाए, यानी यहां पर आपने देखा होगा जो हाई रूलिंग जिसे कहते हैं, यानी जिसको सबको फॉलो ही करना हो उसे हम डिक्टेटर कहते हैं। तो अगर नेचर की बात करेंगे तो देखिए गाइडेंस देने वाले होते हैं, डिक्टेटर होते हैं। नेक्स्ट है सर्विस प्रोवाइडर, ये सर्विस भी प्रोवाइड कराते हैं। अगर आपको अपनी कंपनी का अगर पूरा फाइनल स्टेटमेंट बनवाना हो तो भाई देखिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का यूज करके और आपको एक सर्विस मिल सकती है। और इसमें यह भी है कि जो यहाँ पर अकाउंटेंट होते हैं या जो सीए होते हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंट कि अपनी सर्विस इन्हीं नॉर्म्स के बेस पे प्रोवाइड कराते हैं। नेक्स्ट है हार्मोनाइजर का मतलब होता है कि एक समान होना, यानी जो भी आप अकाउंट प्रिपेयर करेंगे वो लगभग में सबके एक समान होंगे। तो ये क्या है, नेचर है किसका, कि जितने भी अकाउंट बनाएंगे या इंफॉर्मेशन निकालेंगे वो सब एक जैसी हो, जिससे कोई भी पर्सन, कोई भी पार्टीज, कोई भी यूजर उसको सही से यूज कर सके, समझ सके। हेल्पफुल फॉर ऑडिटर, जो ऑडिट करता है उसके लिए तो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है ये। नेक्स्ट है सॉल्विंग द प्रॉब्लम, और इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के यूज से बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिनको सॉल्व किया जा सकता है। तो हम इनको बेनिफिट्स भी मान सकते हैं कि ये नेचर तो इनका ही है और अगर इनको देखा जाए तो ये सारे हमारे लिए बेनिफिट भी देते हैं। नेक्स्ट है
ऑब्जेक्ट्स ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। यार अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का ऑब्जेक्ट्स मेन क्या है, हम इन्हें क्यों फॉलो करें, ओके, इनमें क्या क्या अच्छाइयां हैं भाई, हम इनको क्यों फॉलो करते हैं, तो इसको समझने के लिए पहला है प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। यार फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सही से प्रिपेयर करने के लिए जिससे वो हमारा एक वैलिड प्रॉफिट एंड लॉस दिखाए, भाई इसकी जरूरत होती है, यानी हमारा एक मेन ऑब्जेक्ट है प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट। नेक्स्ट है टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन टू यूजर्स, जितने भी यूजर्स होते हैं उनको सही से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराने के लिए भाई हम किसका, एएस का यूज करते हैं। नेक्स्ट है टू रिमूव द इफेक्ट ऑफ डाइवर्स अकाउंटिंग, यानी डाइवर्स अकाउंटिंग का मतलब है अलग अलग अकाउंटिंग, यानी बहुत से अकाउंट्स ऐसे लोग प्रिपेयर करते हैं जिनमें और वास्तव में कैसे होना चाहिए उनमें कुछ डिफरेंस हो सकता है। और यहाँ पर समझना होगा कि डेप्रिसिएशन के बहुत सारे मेथड्स हैं, जो आप डेप्रिसिएशन चार्ज करते हो आगे पढ़ोगे अगर इससे पहले ना पढ़ा हो, और उसके बहुत सारे मेथड्स हैं। भाई कौन सा मेथड यूज कौन करेगा, भाई अलग अलग मेथड यूज करेंगे तो प्रॉफिट और अलग अलग आएगा। और जो स्टॉक का वैल्यूएशन होता है वो बहुत सारी ऐसे मेथड्स हैं जो स्टॉक वैल्यूएशन मेथड पे आते हैं, तो किस मेथड का यूज करें, तो यहां से ये भी है कि ये रिमूव कर देता है इफेक्ट के लिए और जो अलग अलग अकाउंटिंग के जो रूल्स लोग अपनाते हैं। नेक्स्ट है टू इंश्योर, ये स्पष्ट करने के लिए कंसिस्टेंसी, ट्रांसपेरेंसी एंड कंपेरेबिलिटी ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ये जो तीनों एक प्रकार से जो मेन गुण हैं, पॉइंट्स हैं, इनको भी इंश्योर करने के लिए एक मेन ऑब्जेक्ट है ये। नेक्स्ट है टू इम्प्रूव द रिलायबिलिटी, देखिए रिलायबिलिटी को इम्प्रूव करने के लिए भी हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट के प्रेजेंटेशन के लिए भी हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का यूज़ करते हैं। ओके सो गाइज कैसा लगा ये, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को हम फिर से क्विक रिवीजन के रूप में देखते हैं और समझते हैं, जैसा कि हम डेली करते हैं, एक बार पढ़ाने के बाद आपका रिवीजन जरूर कराते हैं और रिवीजन मात्र 1 मिनट में हो जाता है। देखो क्या है सॉरी, ये जो चैप्टर लिया गया है जिसका नाम है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ओके ठीक है, अकाउंटिंग इज एन इंफॉर्मेशन system and its main aim is to provide financial information to various parties such as investors, owners, creditors, government and other users. The financial information is provided through a set of financial statement, namely profit and loss account, trading account and balance sheet. अब ये सारी चीज़ें जो हम नाम ले रहे हैं कि भाई ट्रेडिंग अकाउंट, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट, ये सब ट्रू हों, फेयर हों, एक जैसी हों और एक दूसरे से कंपैरेबल हों, तो इसके लिए कुछ नॉर्म्स का प्रयोग किया जाता है, कुछ नॉर्म्स को फॉलो किया जाता है, या एक प्रॉपर फॉर्म को फॉलो किया जाता है जिसको हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कहते हैं। ओके अब अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की क्या जरूरत है, भाई किसी के साथ में अहद ना हो, जो अकाउंटिंग कर रहे हैं वो एकदम सही से चले, यही इसकी सबसे बड़ी क्या है, नीड है, और हम एक दूसरे से कंपेयर कर सके, क्रॉस चेक कर सके, और जो अकाउंटेंट है उसने जो प्रॉफिट एंड लॉस निकाला है वो एकदम हम उसको सही से समझ सकें। तो यही इसकी क्या है, नीड्स हैं। और इसके नेचर की बात करते हैं तो गाइडेंस प्रोवाइडर है, डिक्टेटर है, सर्विस प्रोवाइडर है, हार्मोनाइजर है, हेल्पफुल फॉर ऑडिटर है, सॉल्विंग द प्रॉब्लम इसके थ्रू मिलती है, इसका नेचर हो गया। ऑब्जेक्ट्स की बात करेंगे तो प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन टू यूजर्स है, टू रिमूव द इफेक्ट ऑफ डाइवर्स अकाउंटिंग, टू इंश्योर कंसिस्टेंसी, transparency and comparability of financial statements, to improve the reliability, presentation of financial statement, ये इसके क्या हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने मीनिंग सीखा, नीड सीखी और इसके ऑब्जेक्ट्स को सीखा और नेचर को सीखा। अगले जो वीडियो है उसमें हम सीखेंगे इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए